देखो बच्चों, ये है जॉन डियर ट्रैक्टर। और बच्चों, इसकी ट्रॉली गई है खेत पर, क्योंकि बच्चों ये थोड़ा थोड़ा मिट्टी में फंस गया है ना, इसीलिए यहीं रह गया। इसकी ट्रॉली चली गई बच्चों खेत पर मिट्टी लेने। चलो बच्चों, इसको भी खेत पर ले जाना पड़ेगा, क्योंकि ट्रॉली लेकर आनी है ना। चलो चलो जॉन डियर ट्रैक्टर, निकल कर चलो। वाह, चलो चलो। अरे वाह, लगता है बच्चों खेत पर पहुंच गए, क्योंकि ट्रैक्टर यहीं खड़ा हो गया। ओहो, यहाँ पर ये क्या? ओहो, ये तो जॉन डियर ट्रैक्टर की ट्रॉली है, लेकिन ये खेत की मेड़ में देखो बच्चों, मिट्टी में घुस गई। ओहो, और देखो बच्चों, इसी के पास में एक और ट्रॉली भी। ये देखो बच्चों, यहाँ पर ये भी खेत के मेड़ में अंदर घुस गई है। मिट्टी लेने गई थी बच्चों, अंदर घुस गई। और देखो बच्चों, एक ये रही ट्रॉली, ये भी खेत की मेड़ में अंदर घुस गई बच्चों आगे से। और ये देखो बच्चों, यहाँ पर भी। और देखो बच्चों, यहाँ पर भी। बच्चों, ये सभी ट्रॉलियाँ तो देखो खेत की मेड़ में अंदर घुस गई। और देखो, इनका ट्रैक्टर तो एक यहाँ पर है बच्चों। और ये देखो, एक ट्रैक्टर और आया है अपनी ट्रॉली ले जाने के लिए। और देखो बच्चों, एक और ट्रैक्टर खेत पर आया है। और ये देखो, ये वाला भी ट्रैक्टर खेत पे आया है, ये वाला भी। बच्चों, सभी ट्रैक्टर तो खेत पर आ चुके हैं ट्रॉली ले जाने के लिए। और जॉन डियर ट्रैक्टर भी आया है बच्चों, लेकिन इनकी ट्रॉलियाँ तो मेड़ में घुस गई, खेत की मेड़ में। चलो बच्चों, इनको बाहर निकालेंगे। पहले बच्चों, इस जॉन डियर ट्रैक्टर की ट्रॉली को निकालेंगे, ये तो मिट्टी के अंदर ही घुस गई। चलो बाहर निकलो ट्रॉली। वाह, यहाँ से निकाल दिया बच्चों इस ट्रॉली को। आओ चलो चलो, इसको सीधा करके ट्रैक्टर में जोड़ेंगे। वाह, और बच्चों, खेत की मेड़ से ही मिट्टी भरेंगे। ये देखो बच्चों, और भरेंगे। वाह, ये देखो बच्चों। वाह, ट्रॉली भी भर गई। चलो चलो जॉन डियर ट्रैक्टर, खेत से ले जाओ ट्रॉली को, हमने निकाल दिया। वाह, बहुत बढ़िया। चलो बच्चों, अब इस ट्रैक्टर की ट्रॉली को भी निकालेंगे, इसकी भी मदद करेंगे। ये रही बच्चों ट्रॉली। चलो चलो, इसको भी निकालते हैं बच्चों। निकल जाओ ट्रॉली। वाह, ये निकल गई खेत की मेड़ के अंदर से। चलो सीधा करके जोड़ देंगे बच्चों ट्रैक्टर में। वाह, और बच्चों, खेत की मेड़ से ही मिट्टी भरेंगे। ये देखो। वाह, ये देखो बच्चों, और भरेंगे। अरे वाह, देखो बच्चों, ये भर गई ट्रॉली। लेकर जाओ ट्रैक्टर, जाओ जाओ। वाह, अब बच्चों, इस ट्रैक्टर की ट्रॉली को भी निकालेंगे। चलो चलो, यहाँ पर खड़े हो जाओ, हम तुम्हारी ट्रॉली को निकालेंगे मेड़ के अंदर से। ये रही बच्चों इसकी ट्रॉली। निकल जाओ ट्रॉली। अरे वाह, ये देखो, खेत की मेड़ से यहाँ से निकाल दी बच्चों ट्रॉली। आप सीधा करके जोड़ेंगे ट्रैक्टर में। वाह, और बच्चों, खेत की मेड़ से मिट्टी भर देंगे। ये देखो, और भरेंगे। वाह, ये देखो बच्चों, ये भर गई ट्रॉली। लेकर जाओ ट्रैक्टर तुम भी। वाह, बहुत बढ़िया। अब इस वाले ट्रैक्टर की बारी है। चलो चलो, तुम भी यहाँ पर खड़ी हो जाओ, हम तुम्हारी ट्रॉली निकालेंगे। इसकी ट्रॉली की मदद करते हैं। चलो तुम भी निकल जाओ। वाह, यहाँ से इस ट्रॉली को भी निकाल दिया बच्चों मेड़ के अंदर से। चलो इसको जोड़ते हैं। बहुत बढ़िया। और बच्चों, यहाँ से मिट्टी भी भर देंगे मेड़ से ही बच्चों। ये देखो। वाह, ये देखो, भर गई बच्चों ट्रॉली। लेकर जाओ ट्रैक्टर। बहुत बढ़िया।
ओहो बच्चों, एक और ट्रैक्टर। चलो चलो, तुम भी यहाँ पर खड़े हो जाओ, तुम्हारी ट्रॉली निकालते हैं हम। ये रही बच्चों इसकी ट्रॉली, खेत की मेड़ के अंदर देखो घुस गई है। चलो निकल जाओ। वाह, ये देखो निकल गई यहाँ से ट्रॉली। चलो सीधा करके जोड़ भी देंगे बच्चों ट्रैक्टर में। वाह, और बच्चों मेड़ से ही मिट्टी भी भरेंगे, ये देखो। वाह, और भरेंगे बच्चों, ये देखो। प्यारे बच्चों, वीडियो में तो मजा आ रहा है आज, ये देखो। वाह, भर गई बच्चों ये ट्रॉली भी खेत की मेड़ की मिट्टी से। बहुत अच्छा। चलो चलो ट्रैक्टर, तुम भी लेकर जाओ, खेत से चले जाओ। वाह, देखो बच्चों सभी ट्रॉलियां यहाँ से मेड़ के अंदर से निकाल कर भेज दी बच्चों। बच्चों अगली वीडियो में मिलेंगे। बाय बाय।